हेलो गाइस, आज हम देखेंगे जो रियलमी की फ़ोन में जो न्यू अपडेट आया है उसके बाद से जो डॉल्बी में सॉफ्टवेयर आता था उसके साउंड इफ़ेक्ट बहुत ही ना के बराबर हो गया है। तो ये मेरी रियलमी से रिक्वेस्ट है कि इस पे प्लीज़ कुछ काम करिए। जो पहले तक आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम था उसमें बहुत बेटर साउंड इफ़ेक्ट आता था और अब बिल्कुल भी पता नहीं चल पाता है कि डॉल्बी में चल रहा है या वैसे ही नॉर्मल मोड में चल रहा है। कुछ मतलब नहीं है, कुछ भी साउंड का अब अच्छा ही नहीं लगता। गाना कोई भी सॉन्ग सुनने में मज़ा ही नहीं आता है, ना बेस आता है ना कुछ आता है। तो रियल मी प्लीज़ इसको ठीक करिए नेक्स्ट अपडेट में। थैंक यू।